اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ عز و جل ہم بات کریں گے تھری پیس دھنک کی. پہلے بھی ایک والیوم لانچ کیا تھا, یہ والا والیوم بھی صرف 6 سوٹ کا ہی ہوگا, پرائس بھی وہی ہوگی, ڈیزائن چینج ہوں گے. دوبارہ عرض کرتا چلوں صرف 6 سوٹ کا یہ والیوم ہوگا, پرائس جو پہلے دی تھی. اور میں پھر بتاتا چلوں اس کا ویٹ کافی زیادہ, اب یہ 1 سوٹ ہے. ایک تو پیکنگ میں بھی اس کی علیحدہ سے بنوائی تھی, اس میں بھی بہت ٹائٹ آ رہا ہے اور ویٹ زیادہ ہے. کوالٹی اچھی نو ڈاؤٹ, الحمدللہ آپ کو پہلے ملے اچھے کمنٹ تھے اتنی جلدی, اس لیے ہم اس کا سیکنڈ والیوم لانچ کر رہے ہیں کہ لوگ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ بھائی یہ اور بھی جو آپ نے بولا تھا لانچ کر دے. ٹوٹل صرف 6 سوٹ ہوں گے کیونکہ وہ جو ہمارا بن نثار والا بوچ ہے اس میں 6 ڈیزائن ہی آتے ہیں. کسی کو زیادہ چاہیے ہوں تو زیادہ بھی مل جائیں گے. اور ایک رز یہ بھی ہے کہ الحمدللہ اب اسٹاک اتنا زیادہ اویلیبل نہیں رہا. یہ جس کی فرنٹ سائڈ آ جائے گی, قریب سے بھی اگر حمزہ بھائی دکھائیں اس کی نفاست, اس کے اوپر کام بہترین ہے, انشاءاللہ پسند آئے گا آپ کو. دھنک فیبرک ہوگی, کچھ دوست احباب اس کو پیچ بھی بولتے ہیں, کہہ سکتے ہیں آپ بھی پیچ, لیکن یہ جو را فیبرک ہے یہ دھنک کا ہے. یہ جس کے سلیو آ جائیں گے, اب بازو اگر آپ دیکھیں گے مطلب اس کا فولڈ کریں گے پھر بھی زیادہ ہی ہے. میجرمنٹ میں ایشو نہیں ہے, بہترین میجرمنٹ ہے. جتنی بھی ہیلدی لیڈیز ہوں گی آرام سے سوٹ بن جائے گا. یہ جی اس کی بیک سائڈ آ جائے گی. پرائز نیو کسٹمرز کو بتاتے چلیں صرف اور صرف ہوگی 2200. 8 سوٹ کی پرائز 2200 ہوگی, 6 سوٹ کا یہ والیوم ہوگا جو بن جائے گا 13200 روپے میں. 600 آل اوور پاکستان کوریئر چارجز آ جائیں گے, تو یہ ایک سیٹ بن جائے گا 13800 روپے میں. یہ 2 ڈریس کا پیچ ہوگا, شرٹ کی فرنٹ اور بیک سائڈ کا, اور تقریباً 1 ڈریس کا یہ والا پیچ ہوگا. آپ ٹراؤزر پہ لگا لیں, بازوؤں کے آگے لگانا چاہیں یا بین بنانا چاہیں تو آپ بنا سکتے ہیں. یہ اس کی شال آ جائے گی, شال 1 سائڈ پر بارڈر بنا ہوگا, مطلب یہ 4 پیس بنتا ہے, 4 پیس ہی دھنک پہ ہو گا, سوری 5 پیس بنے گا. بیسیکلی تو یہ 3 پیس سوٹ ہی ہوتے ہیں. فرنٹ اس کی علیحدہ سے ہو جاتی, بیک علیحدہ سے, اور سلیپ اس کے بازو جو ہوتے ہیں وہ علیحدہ سے. اگر اس کا بارڈر دکھائیں حمزہ بھائی آپ کو نفاست نظر آ جائے گی. کوالٹی نو ڈاؤٹ بہترین ہے, انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. یہ ڈارک کلر میں کنسیڈر ہو گیا, مطلب بلیک کلر اس کو کہہ سکتے ہیں یا گرے کلر کہہ سکتے ہیں. اب یہ جو سوٹ دکھا رہے ہیں یہ لائٹ کلر میں آ جائے گا. کوشش کی گئی ہے کہ مکس اینڈ میچ بنا دیا جائے, مطلب 3 ڈارک ہوں گے, 3 غالباً لائٹ کلر میں آ جائیں گے, 2 بلکہ لائٹ میں ہوں گے. جیسا کہ یہ کلر ہے بھی خوبصورت ہے, پسند بھی آئے گا انشاءاللہ. یہ لائٹ ہو گیا اور ایک پیچ کلر لائٹ میں آ جائے گا. یہ اس کے لیے فرنٹ سائڈ آ جائے گی. کام جتنا بھی قریب سے کیمرہ دیکھیں, کیمرے میں اگر آپ دیکھیں گے آپ کو اندازہ ہو جائے گا اس کی نفاست کا. دیکھیں بات وہی ہوتی ہے کہ ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں کہ بہتر سے بہتر بنا کے آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے, باقی جو بھی ہوتا ہے نصیب کی بات ہے. یہ اس کے پیچ آ جائیں گے, 2 ڈریس کے پیچ ہوں گے, مطلب شرٹ کی فرنٹ اور بیک پہ آ جائے گا. یہ 8 لیس جو ہوگی آپ اس کو نیک کی لیس کہہ لیں, وی شیپ میں گلا بنانا ہے وہ آپ دیکھ لیں, جو آپ مناسب سمجھیں, تو یہ وہ پیچ آ جائے گا. 1 سوٹ کی میجرمنٹ آلموسٹ 7.5 میٹر, مطلب 8 گز سے زیادہ ہوگی میرے خیال سے. یہ بھی اس کی بیک سائڈ آ جائے گی, بازو بھی اس کے دکھا دیتے ہیں, یہ اس کے بازو آ جائیں گے. میجرمنٹ میں اللہ کا احسان ہے کہ بالکل بھی ایشو نہیں آتا, کھلی ڈلی میجرمنٹ ہم بنا دیتے ہیں. ٹراؤزر تو سب کے پلین ہوں گے, اور یہ اس کی لیے شال آ جائے گی. 1 سوٹ کی پرائز صرف اور صرف 2200 ہوگی, 6 سوٹ کا یہ بھی والیوم ہوگا. جن کو زیادہ چاہیے زیادہ بھی مل جائیں گے. ابھی تقریباً 10 ڈیزائن غالباً ہوں گے, یا میں بھی 8 رہ گئے ہوں. اللہ کا احسان ہے کہ اس کی ڈیمانڈ ٹھیک رہی تھی. اس کے اوپر بھی کام دیکھیں گے, تقریباً یہ سارا ہی جال بنا ہوا ہے اس کی شال پہ,
बॉर्डर इसका फ्रंट पे कुछ ब्रीक है, लेकिन खूबसूरत है दुपट्टा मेरे ख्याल से। तो एक डिजाइन ली ये वाला आ जाएगा, इसके ऊपर भी अगर आप देखेंगे तो काफी हैवी एम्ब्रॉयडर्ड है। सबसे नीचे अगर इसके दामन पे देखें ना, ये धागे नजर आ रहे होंगे, इससे ना परेशान होइएगा। ये होता है जब फ्रेम में माल लगता है ना एम्ब्रॉयडर्ड मशीनों पे, तो लास्ट पे जब वो स्टिचिंग होती है या इसके साथ दूसरी पल्ली स्टिच करनी होती है तो तब ये स्टिच के होते हैं, वो वैसे भी इजाफी है। ये जी इसके पैच आ जाएंगे फ्रंट और बैक साइड का, शर्ट की फ्रंट और बैक का ये पैच आ जाएगा। देखें इतनी तो किसी की भी दामन की लेंथ नहीं होती, लेकिन हमने दो गज का होगा ये वाला पैच, मतलब एक गज और एक गज ये, और एक गज ही ये पट्टी होगी, बैन पट्टी कह लें, गला पट्टी बोल लें, जो आप मुनासिब समझें। एक सूट की प्राइस 2200 होगी, 6 सूट का वॉल्यूम होगा जो सिर्फ और सिर्फ बन जाएगा 13200 रुपये में। 600 ऑल ओवर पाकिस्तान कुरियर चार्जेस आ जाएंगे। इस तरह ये एक सेट बन जाएगा 13800 रुपये में, जिनके दो सेट होंगे वो इसको मल्टीप्लाई बाय 2 कर लीजिएगा। वजह ये है कि इसके ऊपर कुरियर चार्जेस ज़्यादा आते हैं। आज वैसे मैं चेक कर रहा था, तकरीबन 9 kg तक तो वेट बना हुआ है, हमें जो चार्ज हुआ है 9 kg से मुराद ये कि तकरीबन 6 सूट हैं और बोट्स के साथ, इट्स मीन के एक एवरेज देखें तो 1.5 kg एक सूट के ऊपर एवरेज आ गई है इसके वेट की। तो अब डे बाय डे कुरियर चार्जेस भी ज़्यादा हो रहे हैं। ये जी इसकी शाल आ जाएगी, शाल आप देखेंगे फुली एम्ब्रॉयडर्ड होगी, दामन सॉरी माथा पट्टी ये इसकी बनी होगी, अल्लाह का शुक्र है क्वालिटी अच्छी है, पसंद भी आएगी आपको। एक डिज़ाइन की ये वाला आ जाएगा, अगेन नस करता चलो, सिर्फ 6 सूट का वॉल्यूम होगा, जिनके 12 सूट होंगे मतलब 2 सेट उनको इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, वैसे 8 या 10 डिज़ाइन अवेलेबल होंगे अभी भी, तो कोशिश करेंगे जितने ज़्यादा डिज़ाइन होंगे उनको भिजवा देंगे, क्योंकि जिन कस्टमर्स को ये पहला गया था ना पार्सल उनके भी अल्लाह का शुक्र है दोबारा भी आर्डर थे, और जिनको नहीं मिल सके थे उन्होंने ये बोला था जी कि जो और डिज़ाइन है आपके पास वो हमें सेंड कर दें ताकि उनमें सिलेक्शन कर सकें, तो उन लोगों को ये ज़रूर फेवर दी थी कि आप सिलेक्शन कर लेंगे। सिलेक्शन से मुराद गए 6 सूट ही थे, लेकिन इसके अलावा थे जो वीडियो में पहले दिखाए थे, इस वजह से भी कुछ माल शॉर्ट हो चुका हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। ये इसका पैच आ जाएगा, 2 गज का पैच होगा फ्रंट और बैक का, मतलब शर्ट की फ्रंट और बैक साइड। ये इसके आ जाएगा नेट का पैच या बैन पट्टी कह लें, वो भी एम्ब्रॉयडर्ड हो रही है। ये इसकी बैक साइड आ जाएगी, और एक अर्ज ये भी करता चलूँ, सीक्वेंस का वर्क भी इसमें ऐड है, क्योंकि कुछ लेडीज सीक्वेंस यूज़ नहीं करती तो उनको मैं बताता चलूँ इसमें सीक्वेंस ऐड है। होता ही एक्सपेंसिव है, थ्रेड की नस्बत सीक्वेंस वर्क एक्सपेंसिव होता है, लेकिन सब लाइक नहीं करते, तो इस वजह से बता दिया ताकि आप इस गलत फहमी में भी ना मंगवा लें, अच्छा सूट तो अच्छा लग रहा है मंगवा लें, जब आप मंगवाएं तो उस पर सीक्वेंस वर्क भी हो तो आप कहें भाई ये तो हमें अच्छा ही नहीं लग रहा, तो आपको जहमत होगी, पहले आपने मंगवाया फिर आप वापस भी जमाएँ, उससे बेहतर है आप अभी इस लिस्ट का डिसाइड कर लीजिएगा कि सीक्वेंस इसमें ऐड है, लेकिन बहुत हैवी भी नहीं है। अब इस शाल में मैं दिखाऊँ तो जिस तरह ये एक सर्कल बना हुआ है, ये सर्कल है मतलब फासले पे है, तरतीब होता है ना फुली सीक्वेंस वर्क दिया वो भी नहीं है, तिल्ला वर्क भी है, थ्रेड वर्क भी है, सीक्वेंस वर्क भी है। शाल माशाल्लाह से काफी खूबसूरत है, ट्राउजर सबके प्लेन आ जाएंगे। एक डिजाइन ली ये वाला आ जाएगा, कोशिश किया करें अपना ऑर्डर डायरेक्ट वेबसाइट पर प्लेस कर लिया करें, और सॉरी एकर्स ये भी है कि तकरीबन 2-3 दिन से ये इशू था जी कि व्हाट्सएप पे लेट रिस्पांस मिल रहा है, उसकी माजरत है, इंशाल्लाह वो भी इशू सॉल्व हो जाएगा, आपको जल्द रिस्पांस मिल जाया करेगा। ये जी इसकी फ्रंट साइड आ जाएगी, जो आपको नया डिज़ाइन दिखाया है, काम सबके ऊपर जितना हो सका हैवी से हैवी करवाया गया था। ये जी इसके स्लीव आ जाएंगे, एकर्स ये भी करता चलो, मोटिव सबके सॉरी ये इसकी सीधी साइड आ जाएगी, मोटिव सबके बने होंगे, मोटिव से मराज जो पैच होते हैं लेस लिस्ट को बोल लें, सबके साथ आएगी।
एक सूट के प्राइस सिर्फ और सिर्फ 2200 होगी, 6 सूट का वॉल्यूम बन जाएगा 13200 रुपए में, 600 ऑल ओवर पाकिस्तान कुरियर चार्जेस आ जाएंगे। क्वालिटी दोबारा बताता चलूं, दनक हम इसको बोलते हैं, विंटर में यूज होती है, हैवी वैरायटी होती है, विंटर के लिए ही होती है। कुछ दोस्त अहबाब इसको पीच भी बोलते हैं, पीच लेदर भी बोलते हैं, मतलब दो तीन इसमें नाम आए, 19-20 धागे का भी फर्क हो के तो जो भी नाम देना चाहें आप दे सकते हैं। ये जिसकी शाल आ जाएगी, ट्राउजर सबके प्लेन होंगे, लास्ट डिजाइन ये आ जाएगा। ये वाला डिजाइन आपने पहले देखा होगा, लेकिन कलर उसका लाइट था, आपको याद होगा, क्योंकि मुझे भी जब ये मैंने देखा तभी याद आया कि इस डिजाइन का पहले भी आपको सूट भी दिलवा चुके हैं। कलर उसका चेंज था, कार्बन लाइट ब्लू कलर था उसका। ये जो फ्रंट साइड आ जाएगी, नफासत जितना भी करीब से कैमरा में देखेंगे आप, आपको स्टिक की नफासत का अंदाजा हो जाएगा। पैच इसके साथ भी उसी अंदाज से होंगे, ये दो पैच दरमियान से कटिंग होगी, फ्रंट का और ये बैक का पैच आ जाएगा। ये इसकी बैंड पट्टी आ जाएगी, बाजुओं पे लगाएं, ट्राउजर पे लगा लें, वो आप पे डिपेंड है। बाजुओं पर वैसे जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप ये इसके बाजू देखें ना, यही पट्टी वैसे भी बनी हुई है, तो ये अजाफी लगाने की जरूरत नहीं है। ये वाली पट्टी आप बैंड पर लगा लें या ट्राउजर पर भी लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। इसकी शाल भी दिखा देते, सॉरी ये बैक साइड दिखा दें इसकी पहले। दोबारा अर्ज करता चलूं, एक सूट की प्राइस सिर्फ और सिर्फ 2200 होगी, दनक क्वालिटी है, विंटर में यूज होगी, 6 सूट का वॉल्यूम होगा, जो बन जाएगा 13200 रुपए में। काम काफी ज्यादा है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। अब इसकी शाल पे सीक्वेंस ज्यादा है, ये जितनी आपको चमक नजर आ रही होगी वीडियो में, ये सब का सब ही सीक्वेंस वर्क है। नफासत अगर देखनी हो किसी भी चीज की, इसको करीब से भी देखेंगे आपको अंदाजा हो जाएगा इसकी नफासत का। कोशिश तो यही होती है कि अच्छे से अच्छा बनवाया जाए, उम्मीद है वीडियो की भी समझ आई होगी और क्वालिटी भी पसंद आई होगी इंशाल्लाह। ये जिसका प्लेन ट्राउजर आ जाएगा। लास्ट बार अगेन करता चलूं, दनक क्वालिटी है, विंटर में यूज होगी इंशाल्लाह। ये जो डिजाइन दिख रहे हैं यही भी दिलवाएंगे, कुछ बच भी जाते हैं सूट, मतलब क्योंकि यहाँ पर जो शॉप पर आता है ना, बिलफर्ज मैं एग्जांपल देता हूँ, फिर कहता है जी 5 सूट मुझे ये डिजाइन के दे दें, 2 मैंने इसके लेने, जब हमने बनवाना उस टाइम तो एक तकरीबन बराबर रेशियो से आता, 19-20 फर्क होता है, तो इसी में ये भी यही हिसाब होता है। शॉप पर आके आप अपनी मर्जी से सिलेक्शन करवा सकते हैं, तो उसमें फिर हमारी तो मजबूरी होती है जिसने जितना लेना है। बिलफर्ज मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, क्योंकि कहता है जी ये वाला सूट ही मुझे 20 दे दें और वो जो शाल है वो 2 दे दें, या ये वाला डिजाइन 1 दे दें, ये वाले 3 दे दें, तो इस वजह से ये इशू आता है। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे जो डिजाइन दिखाए वही आपको भी दिलवाएंगे, कुछ इसमें स्टॉक बच जाएगा वो साइड पे कर देंगे। एक अर्ज ये है कि मिक्स वॉल्यूम की डिमांड आ रही है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह पूरी उम्मीद है। देखें आप सबको मालूम होगा कि रबीउल सानी, मतलब ये जो इस्लामिक महीना शुरू है, 11वीं शरीफ भी बड़ी 11वीं शरीफ इसी महीने में आती है, मतलब हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का उर्स मुबारक। इंशाल्लाह इंशाल्लाह पूरी नीयत यही है। देखें हम आपको इधर से ख़त्म शरीफ तो नहीं भिजवा सकते, इंशाल्लाह वो भी यहाँ पर इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंतज़ाम हो गया, तो आप लोगों के लिए ये हो गया कि नीयत यही की है, अल्लाह करे आसानी भी आए, उस दिन हम लाइव करेंगे। जिसने एक सूट भी लेना हो इंशाल्लाह इंशाल्लाह उस एक दिन हम ज़रूर देंगे आप सबको इंशाल्लाह। एक अर्ज यह है कि आपके माइंड में कोई आइडिया हो वो भी हमसे शेयर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।